हेलो एवरीवन, निधि किचन एंड होम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी ब्रेकफास्ट रेसिपी लेकर आई हूँ। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें। इसे बनाने के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर 1 कप मैदा। आप चाहें तो गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं। अब मैं सब्जियों में डाल रही हूँ शिमला मिर्च, टमाटर, गाजर और ये मैंने फ्रोजन मटर ले लिए हैं। आप अपनी मनपसंद सब्जियां डाल सकते हैं। हरी धनिया डाल देते हैं। स्पाइसेस में ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, बस ½ टीस्पून जीरा और नमक स्वाद के अनुसार। आप अपने मनपसंद या इसमें स्पाइसेस डाल सकते हैं जितना चटपटा आपको बनाना हो। ये बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी नाश्ता है। आप ये उन्हें कभी भी बना कर दे सकते हैं। ये झटपट से वो फिनिश कर लेंगे। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ ½ कप दूध और ½ कप पानी डालकर हम इसका एक बैटर बना लेंगे। आप चाहें तो पानी से ही बना सकते हैं या फिर केवल दूध से बना सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसका एक बहुत ही बढ़िया सा बैटर बना लेंगे। बहुत ज़्यादा थिन बैटर नहीं बनाना है, हमें मीडियम ही बनाना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मैं इसकी कंसिस्टेंसी ठीक कर लूँगी। थोड़ा थोड़ा पानी ही डालना है, इकट्ठा ना डाल दें, नहीं तो इसमें लम्स आ जाएंगे। तो बैटर की कंसिस्टेंसी ठीक है। अब हम इसके पैनकेक बनाना शुरू करते हैं। एक डोसा तवा ले लिया है हमने, ताकि ये नॉन स्टिक वाला है तो इसमें चिपकेगा नहीं। अभी हम इसमें ऑयल नहीं लगाएंगे और इसको हल्का सा फैला देंगे। थोड़ा सा एक तरफ से सिक जाने के बाद ही हम इसमें ऑयल या घी लगाएंगे, जो भी आपको पसंद होगा। तो अब इसको एक साइड से सिक जाने देते हैं। अब ये हल्का हल्का सिकना शुरू हो चुका है, तो हम इसमें ऑयल लगा देंगे। तो हम इसको दूसरे साइड से भी अच्छी तरह से सेक लेंगे। तो इसे पलट लेते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छी तरह से इसमें कलर आ गया है और एक साइड से बहुत ही अच्छी तरह से पक गया है। थोड़ा सा ऑयल हम इसमें और लगा देते हैं ताकि ये दोनों साइड से बहुत ही अच्छी तरह हो जाए। अब दूसरे साइड से भी देख लेते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छा इसमें कलर आ गया है। तो ये बनकर तैयार हो गया है। इसे निकाल लेते हैं बाहर। इसी तरह से हम दूसरा भी बना लेते हैं। इसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में, टी टाइम में या जब भी आपको थोड़ा बहुत खाने का मन कर रहा है तो आप इस तरह से बना सकते हैं। सब्जियों से भरा हुआ बहुत ही पौष्टिक नाश्ता है ये। तो इसे भी हम इसी तरह से दोनों तरफ से गोल्डन और क्रिस्प होने तक पका लेते हैं। पाँच मिनट के अंदर बनकर ये नाश्ता तैयार हो जाता है। तो बहुत ही अच्छा इसमें कलर आ गया है। इसे भी हम दोनों तरफ से सेक लेंगे। दूसरी तरफ से भी देख लेते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है इसमें। सारे पैनकेक हमारे बन चुके हैं। तो आप चाहें तो इन्हें इसी तरह से सर्व कर दें किसी भी चटनी या सॉस के साथ, या फिर इनको इस तरह से रोल कर दीजिए। मैं थोड़ा सा प्रेजेंटेशन करने के लिए दिखा रही हूँ, इसलिए मैं इस तरह से रोल कर रही हूँ। बच्चों के लंच बॉक्स में आप इस तरह से रख सकते हैं रोल करके। बीच से कट कर देंगे तो उन्हें बाइट्स लेने में थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। ये देखिए, तो लीजिए बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। इसे बनाइए, खाइए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट करके भी बताइए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।